हेलो फ्रेंड, अब मैं इस क्यूब को वापस बिगाड़ने वाला हूँ। चलो देखते हैं ये सोल्व हो सकता है या नहीं। देखो फ्रेंड, ये क्यूब ही हमने थोड़ा बिगाड़ दिया है। अब हम इसे सोल्व करने की वापस से ट्राई करेंगे। देखो फ्रेंड, ये क्यूब है वो थोड़ा बिगड़ गया है। अब क्या इसे हम सोल्व कर सकते हैं? तो चलो देखते हैं। ये स्टेप लगेगा, किसी मन लगेगा। खैर फ्रेंड, ये क्यूब है बस थोड़ा बिगड़ गया है। देख सकते हो आप फ्रेंड, ये क्यूब है इतना सॉल्व हो चुका है और इतना बिगड़ गया है। अब आपके लिए है, क्या आप इस क्यूब को यही से सॉल्व कर सकते हैं?